दोस्तों, अगर हमारे पेट्स होते हैं तो हम उनसे उनकी भाषा में बात करना तो सीख ही जाते हैं। लेकिन लगता है कि हमारे जंगकुक ने इस बात को कुछ ज्यादा ही सीरियसली ले लिया, क्योंकि बीटीएस की एक वीडियो में देखा गया था कि जब सभी मेंबर्स बैठकर अपना काम कर रहे थे तो वहां पर अचानक से जंगकुक डॉग की लैंग्वेज में बात करने लगे। यानी दोस्तों, जंगकुक ने अचानक से भाव भाव करना स्टार्ट कर दिया और वो बहुत ही ज्यादा अच्छे से एक पेट की मिमिक्री कर रहे थे। हालांकि ये सुनने के बाद बीटीएस के सभी मेंबर्स को काफी ज्यादा हंसी आ गई और उसमें से कुछ मेंबर्स का तो बोलना था कि जंगकुक ने अचानक से इस तरह भौंकना शुरू कर दिया, उन्हें लगा कि उनके आसपास उनके पेट्स आ गए हैं। हालांकि दोस्तों, आर्मीज को ये रिएक्शन काफी ज्यादा फनी लगा और उनका मानना था कि जंगकुक ने अपने डॉग भाम से इतनी बातें कर ली हैं कि अब जंगकुक उन्हीं की लैंग्वेज में परफेक्टली बात कर सकते हैं। तो दोस्तों, मुझे जरूर बताइए कि आपने जंगकुक की ये फनी वीडियो देखी है या फिर नहीं। और जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें।